हे यहोवा, मैं अपने मन को तेरी ओर उठाता हूँ, हे मेरे परमेश्वर, मैंने तुझी पर भरोसा रखा है, मुझे लजजित होने न दे, मेरे शत्रु मुझे पर जैजेकार करने ना पाए वर्ना जितने तेरी बाट जोहते हैं, उनमें से कोई लजजित न होगा, परन्तु जो अकारण विश्वास घाती हैं, वे ही लजजित होंगे हे यहोवा, अपने मार्ग मुझे को दिखला, अपना पत्थ मुझे बता दे मुझे अपने सत्य पर चला और सिख्षा दे, क्योंकि तु मेरा उधार करने वाला परमेश्वर है, मैं दिन भर तेरी बाट जोहता रहता हूँ हे यहोवा, अपनी दया और करुणा के कामों को स्मरन कर, क्योंकि वे तो अनंदकाल से होते आये हैं हे यहोवा, अपनी भलाई के कारण मेरी जमानी के पापों और मेरे अपरादों को स्मरन ना कर, अपनी करुणा ही के अनुसार तु मुझे स्मरन कर यहोवा भला और सिधा है, इसलिए वह पापियों को अपना मार्ग दिखलाएगा वह नम्र लोगों को न्या की शिक्षा देगा, हाँ, वह नम्र लोगों को अपना मार्ग दिखलाएगा जो यहोवा की वाचा और चितोनियों को मानते हैं, उनके लिए उसके सब मार्ग करुणा और सच्चाई के हैं हे यहुवा अपने नाम के निमित मेरे अधर्म को जो बहुत है छमा कर वह कौन है जो यहुवा का भय मानता है यहुवा उसको उसी मार्ट पर जिससे वह प्रसन होता है चलाएगा वह कुसल से टिका रहेगा और उसका वंस प्रित्वी पर अधिकारी होगा यहवा के भेद को वही जानते हैं जो उससे डरते हैं और वह अपनी वाचा उन पर प्रगण करेगा मेरी आखे सदेव यहवा पर टक्टकी लगाए रहती हैं क्योंकि वही मेरे पाउं को जाल में से छुड़ाएगा हे यहवा मेरी और फिरकर मुझे पर अनुग्रह कर क्योंकि मैं अकेला और दीन हूँ मेरे रिदे का क्लेस बढ़ गया है तू मुझे को मेरे दुखों से छुड़ा ले तू मेरे दुख और कष्ट पर द्रिष्टी कर और मेरे सब पापों को छमा कर मेरे शत्रूओं को देख की वे कैसे बढ़ गए हैं और मुझे से बड़ा बैर रखते हैं मेरे प्रान की रक्षा कर और मुझे छुड़ा मुझे लजजित न होने दे क्योंकि मैं तेरा सरनागत हूँ खराई और सिधाई मुझे सुरक्षित रखे क्योंकि मुझे तेरा ही आशा है हे परमेश्वर इसरायल को उसके सारे संक्रों से छुड़ा ले